देखिए ये है बस की एसी। हमारे पास गाड़ी आई हुई थी बस एसी की जनरल चेकअप के लिए, और यह छोटी गाड़ी है तो इसका एसी भी छोटा है। एक तरफ 3 मोटर और दूसरी तरफ भी 3 मोटर लगे हुए हैं। टोटल इसमें 6 मोटर है और 4 फैन लगे हुए हैं, कंडेंसर फैन। ये गाड़ी है देवनारायण ट्रेवल्स की। हमारे पास जो आई हुई थी गाड़ी, इसका ब्रो मोटर जो है आवाज़ कर रहा था, मतलब वाइब्रेट कर रहा था। उसके अंदर कुछ फंस गए थे, उसके पत्ते और पेपर फंस गया था। और ये गाड़ी है, अंदर से इसका लुक है। और ये जो गाड़ी है 26 सीटर गाड़ी है, मतलब एक 2+1 है। एक तरफ 2 आदमी, एक तरफ 1 आदमी आराम से बैठ के इसमें जा सकते हैं। और यह गाड़ी भारत बेंज की है, मतलब भारत बेंज कंपनी की है। अभी आपको दिखाता हूँ केबिन का लुक इसमें कैसा है। ये है केबिन, जहाँ पे ड्राइवर चालक रहते हैं। तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो।